नमस्कार, मैं हूं किंजल और आप देख रहे हैं ऑल्ट न्यूज। भारत सरकार की कनाडा के साथ पिछले कुछ वक्त से अलग अलग मुद्दों पर अनबन जारी है। इसी बीच भारत सरकार के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता रणधीर जायसवाल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए ये दावा किया कि कनाडा ने द ऑस्ट्रेलिया टुडे नाम के एक फेसबुक पेज को इसलिए ब्लॉक कर दिया क्योंकि उसने एस जयशंकर की प्रेस कॉन्फ्रेंस को प्रसारित किया था। Blocking or banning Australia, the prominent outlet there, Australia Today. Yes, you have heard it correctly. We've also seen that we understand that the social media handles and pages of this particular outlet, which is an important diaspora outlet, has been blocked and are not available for viewers in Canada. This happened just a few hours after this particular handle carried the press conference of External Affairs Minister along with Penny Wong. And the particular media outlet also had several articles on the visit of the External Affairs Minister, as also an interview of External Affairs Minister. So we were surprised. It looks strange to us. But nonetheless, what I will say that these are actions which yet again highlight the hypocrisy of Canada towards freedom of speech. You would have seen that EMN's media engagements, interaction, he spoke about three things. One was Canada making allegations and a pattern has developed without any specific evidence. Second thing he highlighted was that surveillance of Indian diplomats have been happening in Canada, which he termed as unacceptable. And then third thing which he highlighted was the political space which is being given in Canada to anti-India elements. So you can draw your conclusions from that, why the Australia Today channel was blocked by Canada. ऑस्ट्रेलिया टुडे नामक इस फेसबुक पेज ने भी पोस्ट करते हुए कुछ ऐसा ही दावा किया। इस फेसबुक पेज को भारतीय मूल के जितार्थ जय भारद्वाज चलाते हैं। उन्होंने एएनआई से बातचीत करते हुए कुछ ऐसा ही दावा दोहराया है। Then 15 minutes back, and now they were not. They were trying to share it with their friends and colleagues, and all of a sudden the press conference and the interview went off from the Facebook page, and there was a notification written there that this content is not available for viewing in Canada by the order of Canadian government legislation. So a lot of followers of us from Canada were sending these screenshots to us in our and we were surprised why this is happening. And the only reason which we could understand this was happening because of the kind of the stories we were doing for last 2 days, that attacks on Hindu community members in Canada in a temple. And then we asked these questions to Indian External Affairs Minister and Australian Foreign Minister Penny Wong, and they both responded the way they did. जल्द ही ये दावा खबर बनकर कई मीडिया संगठनों की रिपोर्ट्स में पब्लिश हुआ, जैसे इंडिया टुडे, इंडियन एक्सप्रेस, इकोनॉमिक टाइम्स, द हिंदू, द टाइम्स ऑफ इंडिया, वियॉन्ड न्यूज, द प्रिंट, सीएनएन न्यूज 18, न्यूज 24, प्रोपेगेंडा आउटलेट ऑफ इंडिया, रशियन मीडिया आउटलेट आरटी और स्पुटनिक ने भी यही दावा किया। कनाडा में भारत से जुड़े न्यूज कंटेंट को हटाए जाने के बारे में जब ऑल्ट न्यूज ने गहराई से जांच की तो पाया कि ये एक अधूरी जानकारी है। वीपीएन की मदद से कनाडा के आईपी एड्रेस से द ऑस्ट्रेलिया टुडे के फेसबुक पेज को एक्सेस किया तो हमें फेसबुक पेज पर यह नोट मिला जिसमें बताया गया है कि कनाडा में लोग इस कंटेंट को नहीं देख सकते हैं। कनाडा सरकार के कानून के तहत कनाडा में समाचार से जुड़ा कंटेंट सोशल मीडिया पर नहीं देखा जा सकता है। साथ ही इस नोट के नीचे लर्न मोर का ये बटन भी है। इस पर क्लिक करने से हमें मालूम हुआ कि कनाडा के ऑनलाइन न्यूज एक्ट के तहत किसी न्यूज आउटलेट से जुड़े पेज से न्यूज कंटेंट अब कनाडा में नहीं देखा या फिर शेयर किया जा सकता है।
कनाडा में रहने वाले यूजर्स न्यूज आर्टिकल्स या ऑडियो विजुअल कंटेंट शेयर या देख नहीं सकते हैं, चाहे आप उसे फॉलो या सर्च करें। ये सिर्फ द ऑस्ट्रेलिया टुडे के साथ हुआ है या फिर दूसरे मीडिया आउटलेट्स के साथ भी, ये चेक करने के लिए ऑल्ट न्यूज ने दूसरे मीडिया संगठनों के फेसबुक पेज चेक किए। हालांकि सभी मीडिया आउटलेट्स के फेसबुक पेज पर यही नोट है। कनाडा के पब्लिक ब्रॉडकास्टर सीबीसी के फेसबुक पेज पर भी यही नोट है। और तो और, कनाडा में ऑल्ट न्यूज के आर्टिकल्स के लिंक्स को एक्सेस नहीं किया जा सकता है। दरअसल कनाडा ने साल 2023 में ऑनलाइन न्यूज एक्ट पास किया था, जिसका उद्देश्य बड़े डिजिटल प्लेटफॉर्म्स जैसे मेटा न्यूज आउटलेट्स को उनके कंटेंट के लिए मुआवजा देने का था। ये कानून न्यूज बिजनेस को सपोर्ट करने के लिए और विज्ञापन में उनके घटते रेवेन्यू की समस्या को हल करने के लिए था। मगर इसके जवाब में मेटा ने एक सख्त कदम उठाते हुए फेसबुक और इंस्टाग्राम जैसे प्लेटफॉर्म्स में न्यूज कंटेंट को ब्लॉक कर दिया था, जिसके बाद 1 अगस्त से कनाडाई यूजर्स देसी या विदेशी न्यूज कंटेंट को इन प्लेटफॉर्म्स पर एक्सेस नहीं कर सकते। इस मुद्दे पर कनाडा के विदेश मंत्रालय ने भारत के विदेश मंत्रालय के द ऑस्ट्रेलिया टुडे पेज को ब्लॉक करने के दावे को सिरे से खारिज किया, जिसके बाद इंडियन एक्सप्रेस ने एक स्पष्टीकरण जारी करते हुए अपने आर्टिकल को वापस ले लिया। तो जैसा कि आपने देखा, भारतीय विदेश मंत्रालय ने कनाडा सरकार पर यह आरोप लगाया कि उन्होंने द ऑस्ट्रेलिया टुडे के फेसबुक पेज के कंटेंट को सिर्फ इसलिए ब्लॉक कर दिया क्योंकि उन्होंने भारतीय विदेश मंत्री डॉक्टर एस जयशंकर और ऑस्ट्रेलियाई विदेश मंत्री पेनी वोंग की प्रेस कॉन्फ्रेंस को प्रसारित किया था, जबकि मेटा ने कनाडा में पहले से ही न्यूज कंटेंट को ब्लॉक कर दिया था। Thank you.